अगर तुम्हें एक ऐसी घड़ी मिल जाए जो समय रोक सकती हो, तो तुम सबसे पहले क्या करोगे? बारिश की तेज आवाज के बीच 12 साल का आरव अपने पुराने घर की स्टोर रूम में खड़ा था। अचानक बिजली चमकी और कमरे के कोने में रखा एक पुराना लकड़ी का बॉक्स हल्का हल्का चमकने लगा। आरव धीरे धीरे उसके पास गया। बॉक्स पर मोटी धूल जमी थी। उसने हाथ से धूल हटाई और बॉक्स खोला। अंदर एक सुनहरी घड़ी रखी थी। घड़ी के नंबर नीली रोशनी में चमक रहे थे और पीछे लिखा था, समय सबसे ताकतवर जादू है। आरव ने जैसे ही घड़ी को हाथ में लिया, पूरे कमरे में तेज हवा चलने लगी। उसने डरते डरते घड़ी पहन ली। अचानक सब कुछ रुक गया। बारिश की बूंदें हवा में ही ठहर गई। पंखा रुक गया। बाहर उड़ती चिड़िया भी आसमान में स्थिर हो गई। आरव की सांसें तेज हो गई। ये क्या हो गया? तभी घड़ी से धीमी आवाज आई, तुमने समय रोक दिया है। आरव पहले तो डर गया, लेकिन कुछ देर बाद उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई। उसने धीरे धीरे चलकर हवा में रुकी बारिश की बूंदों को हाथ लगाया। उसे सब जादू जैसा लग रहा था। तभी समय फिर से चल पड़ा और सब कुछ सामान्य हो गया। अगले दिन स्कूल में मैथ्स टेस्ट था। आरव को कुछ सवाल बिल्कुल नहीं आ रहे थे। उसने धीरे से घड़ी का बटन दबाया। अचानक पूरा क्लास रुक गया। टीचर बोर्ड के सामने वैसे ही खड़े रह गए। बच्चे अपनी जगह पर जम गए। आरव खुशी से हंस पड़ा। वाह, अब तो कोई भी टेस्ट मुश्किल नहीं। वो आराम से किताब खोलकर जवाब देखने लगा। तभी पीछे से किसी के हंसने की आवाज आई। आरव घबराकर पलटा। उसके सामने एक छोटा नीला जीव हवा में तैर रहा था। उसकी बड़ी कान थी और गोल चमकती आंखें थी। तुम कौन हो? आरव डरते हुए बोला। वो मुस्कुराया। मैं टिकू हूं, समय का रक्षक। आरव हैरान रह गया। समय का रक्षक? टिकू ने गंभीर आवाज में कहा, ये घड़ी बहुत ताकतवर है, इसका गलत इस्तेमाल मत करो। लेकिन आरव को यह सब मजेदार लग रहा था। उसने टिकू की बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। अब आरव हर छोटी चीज में घड़ी का इस्तेमाल करने लगा। कभी होमवर्क पूरा करने के लिए समय रोक देता, कभी क्रिकेट मैच में जीतने के लिए। एक दिन उसने समय रोककर कैंटीन से अतिरिक्त समोसे भी खा लिए। उसे लगने लगा कि अब उसकी जिंदगी सबसे आसान हो गई है। लेकिन धीरे धीरे अजीब घटनाएं होने लगी। शहर की कई घड़ियां अचानक बंद हो जाती। कुछ लोग चलते चलते रुक जाते और फिर भूल जाते कि वे कहां जा रहे थे। एक दिन तो सूरज भी देर से निकला। टिकू